हेलो दोस्तों, किंग्स बाइक सर्विस सेंटर में आपका स्वागत है। फिर से एक नया वीडियो में आप हम लोग नया कुछ सीखेंगे। ठीक है, देखिए आज हमारे पास आई है एक्टिवा एक्टिवा ईचीटी मॉडल। ठीक है, इसका कंप्लेन क्या है, इसका कनेक्टिंग रॉड है ना, ये बेंड हो गया। इसको सही करना है क्योंकि पार्टी का बजट उतना नहीं है। उसका कनेक्टिंग रॉड असेंबली चेंज करना पड़ेगा। पार्टी का बजट उतना नहीं है, फिलहाल हम लोग एडजस्ट करके देंगे। वो बैंड कितना है आप लोगों को दिखाते हैं। ठीक है, घुमाओ। घुमाओ। ओके, देखिए दोस्तों, इतना बैंड है। ठीक है, तो पार्टी का बजट अभी नहीं है, तो कमती पैसा में उसको कैसे सही करना है। ठीक है, क्योंकि उसका काम के लिए पूरा असेंबली चेंज करना पड़ेगा। तो हम लोग देसी जुगाड़ से ओपन करके आपको दिखाते हैं। ठीक है, इसके लिए क्या चाहिए, हमको एक डिस्क का टुकड़ा चाहिए। देखिए, इसको डिस्क का टुकड़ा चाहिए। इसको हम इधर फिटिंग करते हैं। ये फास्ट ये ओपन करते हैं। ठीक है, पहला ये ओपन करते हैं। ओपन करो। ओपन करते हैं, उसके बाद आपको बताते हैं। ठीक है, देखिए अच्छे से देखिए। ये हम लोग कटर से कट कर लिया। ठीक है, ऐसा कट कर लिया। आपको इसका बराबर ऐसे रखना है। ऐड करो। इसका बराबर पूरा रखना है। ठीक है, एक डिस्क पैड है ना, डिस्क पैड को इसका बराबर रखना है। देखिए, इसका बराबर रखना है। देखिए कितना बैंड है। देखिए ये टच हो जाता है। ये देखो। ठीक है, देखिए इधर एक स्क्रैच आ गया ना, ये बैंड है। इसको कैसे सही करना है बताते हैं, वीडियो देखते रहिए।
देखिए दोस्तों, हम लोग सही कर दिया, ठीक है। सही करने के बाद आपको दिखाते हैं, एक घुमाओ। देखिए बैंडेक्स से कितना करीब है, देखिए, और थोड़ा सा भी बैंड नहीं है। घुमाओ घुमाओ घुमाओ, अच्छे से घुमाओ, अच्छे से घुमाओ। देखिए थोड़ा सा भी बैंड नहीं है, ठीक है। तो आपको इसी तरह सही करना है, ठीक है। ये पूरा देसी जुगाड़ है, मतलब कस्टमर का बजट भी नहीं था। देखिए, ठीक है। इसी तरह टेक्निकल वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए।